क्या हो अगर आप चले जाएँ दूसरी वर्ल्ड में और वहाँ पे आपके पास कोई सुपर पावर नहीं है, मगर आपके पास है एक सुपर पावर, आप खाना बहुत अच्छा बना सकते हैं और वहाँ के सबसे पावरफुल पेट्स, वहाँ के सबसे पावरफुल गॉड्स और सबसे पावरफुल लोग सब आपकी प्रोटेक्शन करेंगे। क्यों? क्योंकि आपका खाना उन्हें पसंद है और धीरे-धीरे करके हमारा एमसी हद से ज़्यादा पावरफुल हो जाता है इस एनीमे के अंदर। आप ये देख सकते हैं, इसका सीज़न 2 अभी-अभी अनाउंस हुआ है, सीज़न 2 भी आने वाला है। आप सीज़न 1 देख सकते हैं तब तक, अच्छा एनीमे है। यूट्यूब में अवेलेबल है और इसका नाम है कैंप फायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड।